हम लोग अभी फिशिंग करने वाले हैं। देखो हम लोग का फिशिंग तो बहुत मिले लोगों यहाँ से हम लोग फिशिंग करता है। अभी मच्छी पकड़ेगा यहाँ से। देखो कैसे पकड़ता है मच्छी। छोटा सा मिला है वाला, छोटा वाला वो दोनों उस पार जा रही हूँ क्योंकि इस पार में कुछ भी एक भी मच्छी नहीं मिला है, तो उस तरफ जा रही हूँ मैं। राजू हम देखो जो छोटा वाला एक प्रॉन पकड़ा है ना, प्रॉन छोटा वाला एक प्रॉन पकड़ा है। इसमें इतना ज्यादा अंडा है, देखिए तो गाइस अंडा इसमें बहुत सारा अंडा है। सबको दिखाई दे रहा है यहाँ पे अंडा बहुत सारा है। और इसको मैं अंडा तो पूछ लेती हूँ ये सबको क्या क्या हुआ। क्या आपको मच्छी मिला? नहीं है, मछली नहीं है यहाँ पे। इसको एक भी मच्छी नहीं मिला है। देखो ये मायूस होकर वापस आ रहे हैं। ठीक है उसको पूछती हूँ आपको कितना मिला है मच्छी? तो भी नहीं मिला है, जीरो हो गया है। हाँ। तो हम जा रहे हैं वापस क्योंकि मच्छी नहीं है, मच्छी नहीं मिला। खाली आए थे और खाली जा रहे हैं। बहुत चमकाया है फिर भी। पेप्सी एंड टेन बहुत सारा खा लिया है, चिप्स ये सब। ये दोनों देखो गाइस मिला ही नहीं। हम लोग वापस आ रहा है। Kali hat panjang kucing itu ya.